हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरा यूट्यूब चैनल पे। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि ऐसा एक्यूप्रेशर पॉइंट के बारे में जो आपको खराटे को ठीक करने में काफ़ी हेल्प करेगा। तो इस एक्यूप्रेशर पॉइंट्स को लोकेट करने के लिए आपको क्या करना है, अपनी जो हथेली है, हथेली से यहाँ पर जो सेंटर है यहाँ पर इसको अपने नाक पे टच करना है। इस वाले नाक पे टच करना है, यहाँ पे जहाँ नाक स्टार्ट हो रहा है। और अपनी जो मिडल फिंगर, जहाँ आपकी मिडल फिंगर टच हो रही है यहाँ पर सिर के ऊपर, ये जो हमारा सिर है यहाँ पर बिल्कुल सेंटर में आपको यह एक्यूप्रेशर पॉइंट मिलेगा। इस एक्यूप्रेशर पॉइंट्स को आपको कम से कम 2 से 3 मिनट प्रेशर देना है। फिंगर से हल्के हाथ से यहाँ पे इस तरह इसको प्रेशर देना है। अगर आप इसको रेगुलर करते हो तो कुछ ही दिन के अंदर आपकी जो खराटे की लेने की जो प्रॉब्लम्स है वो काफ़ी जल्दी ठीक हो जाएगी। तो आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।